महान कवि सर्वेश्वर दयाल सक्सेना की एक कविता लेकर आज मैं फिर आपके सामने उपस्थित हूं। आपको मैं कविता सुनाऊं उससे पहले आपसे गुजारिश है कि हमारा चैनल सब्सक्राइब कर घंटी का बटन जरूर दबा दें, क्योंकि मेरे काफी मित्रों की ही शिकायत रहती है कि हम कविताओं में इतना खो जाते हैं कि बाद में हमें ये याद ही नहीं रहता कि सब्सक्राइब करना है, और वो फिर रह जाता है। चलिए मैं आपको कविता सुनाता हूं। कविता का शीर्षक है व्यंग मत बोलो। व्यंग मत बोलो, व्यंग मत बोलो, काटता है जूता तो क्या हुआ। व्यंग मत बोलो, काटता है जूता तो क्या हुआ। पैर में ना सही सिर पर रखकर डोलो, पैर में ना सही सिर पर रखकर डोलो। व्यंग मत बोलो, व्यंग मत बोलो, अंधों का साथ हो जाए, अंधों का साथ हो जाए तो खुद भी आंखें बंद कर लो, अंधों का साथ हो जाए तो खुद भी आंखें बंद कर लो। जैसे सब टटोलते हैं राह तुम भी टटोलो, जैसे सब टटोलते हैं राह तुम भी टटोलो। व्यंग मत बोलो, क्या रखा है कुरेदने में, क्या रखा है कुरेदने में, हर एक का चक्रव्यूह कुरेदने में। सत्य के लिए निरस्त्र टूटा पहिया ले, लड़ने से बेहतर है जैसी है दुनिया उसके साथ हो लो। व्यंग मत बोलो, भीतर कौन देखता है, भीतर कौन देखता है, बाहर रहो चिकने ये मत भूलो। ये बाजार है सभी आए हैं बिकने, राम राम कहो और माखन मिश्री घोलो, राम राम कहो और माखन मिश्री घोलो। व्यंग मत बोलो, व्यंग मत बोलो। कैसी लगी आपको यह कविता हमें जरूर बताइएगा। कविता पसंद आई हो तो लाइक कीजिएगा, आपकी टिप्पणी का हमें इंतजार रहेगा। गुजारिश है कि चैनल को सब्सक्राइब कर घंटी का बटन जरूर दबा दीजिएगा, ताकि अगली कविता, अगली पोस्ट, अगला ब्लॉग आप तक पहुंच सके। शुक्रिया, धन्यवाद।